हेलो बच्चों, लेट अस सी द क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है लेट लेट है एफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल फंक्शन एंड एफ ऑफ 1 by n इज इक्वल टू 0 फॉर ऑल n ग्रेटर देन 1 एंड n बिलोंग्स टू इंटीजर। n बिलोंग करता है हमारा इंटीजर को। देन ये n ग्रेटर देन इक्वल टू 1 होगा, मिस प्रिंट है। तो अगर इसका सोल्यूशन करना चाहें तो हमें बेसिकली सिंपली गिवन है कि f 1 by n बराबर 0 है और n ग्रेटर देन इक्वल टू 1 और n बिलोंग करता है इंटीजर को। तो यहाँ से हम इजीली बोल सकते हैं कि अगर हम n को कोई भी नेचुरल नंबर रखेंगे, दैट इज n इक्वल टू 1 2 3 एंड सो ऑन, तो वैल्यू हमेशा 0 मिलेगी। बट अगर हम n को कोई डेसिमल वैल्यू रख लेते हैं, जैसे 1.5 रख लिया, तो 1.5 पे फंक्शन की वैल्यू को हम नहीं डिफाइन कर सकते। वी डोंट नो वेदर इट इज 0 और नॉट, राइट। बट फंक्शन के बारे में एक चीज और दी है, फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है और डिफरेंशिएबल है। तो इसका मतलब बार बार फंक्शन क्या कर रहा है, बार बार फंक्शन इन नेचुरल नंबर्स पे ड्रॉप होके 0 पे आ रहा है। इसका मतलब ये कैसा नेचर होगा इस फंक्शन का, एक वेवी नेचर फंक्शन होगा ये। वीवी नेचर क्यों होगा, क्योंकि भाई डेसिमल्स पे कुछ और वैल्यूज अटेम्प्ट कर रहा है और फिर जंप करके वापसी 0 पे आ रहा है एंड सो ऑन। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं लिमिट n टेंडिंग टू इंफिनिटी f ऑफ 1 by n, ये कहाँ होगा, इट विल बी इक्वल टू 0, क्योंकि जैसे जैसे n इंफिनिटी को टेंड करेगा 1 अपॉन n विल टेंड टू 0। तो दिस इंप्लाइज f ऑफ 0 विल बी इक्वल टू 0, करेक्ट। अब आगे हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम अगर f ऑफ 1 by n को 0 रख रहे हैं, जैसे हमने पीछे डिराइव किया, तो इसको अगर हम डिफरेंशिएट करेंगे तो वी कैन राइट इट एट f डैश 1 by n इंटू 1 by n का डिफरेंशिएशन माइनस 1 by n स्क्वायर इक्वल टू 0, और माइनस 1 by n स्क्वायर उधर जाएगा तो वो 0 बन जाएगा। तो दिस इम्प्लाइज f डैश 1 by n विल बी इक्वल टू 0, यानी लिमिट n टेंडिंग टू इंफिनिटी f dash 1 by n will be equal to limit n tending to infinity 0। सिंपली हमने नीचे जो f dash की वैल्यू लगाई उसमें लिमिट लगा दी दोनों साइड। तो यानी हमें यहाँ से क्या कह सकते हैं कि f dash 0 will also be equal to 0। तो ऑप्शंस में से चेक करें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, बी ऑप्शन, क्योंकि f0 की वैल्यू भी 0 आ रही है, f dash की भी 0 आ रही है। आई होप यू अंडरस्टूड वेल, थैंक यू।